दुनिया के सबसे खतरनाक कुत्ते जिनको ना पालो तो बेहतर है। और लास्ट वाला तो शेर चीता से भी लड़ जाता है। उससे पहले जिनको डॉग्स पालना पसंद है वो लाइक और सब्सक्राइब करे नंबर 1 पिटबुल। ये डॉग दुनिया के सबसे पावरफुल डॉग्स में से एक है जो इसकी यूनिक बॉडी बताती है। ये अपनी फैमिली के लिए लॉयल होते हैं। नंबर 2 डॉगो अर्जेंटिनो। ये दुनिया का सबसे गुस्सैल कुत्तों में से एक है। इसकी ताकत के आगे अच्छे अच्छे डॉग पीछे हो जाते हैं। इन डॉग्स को डॉग फाइट में यूज किया जाता है और इसके आगे शेर भी आ जाए तो पीछे नहीं हटेगा। आपको कौन सा पसंद है कमेंट करें।